ये हैं दुनिया के सबसे क्रिएटिव कंस्ट्रक्शन वर्कर्स। यह वर्कर्स की टीम कभी किसी क्रेन का इस्तेमाल नहीं करती क्योंकि यह इस काम को खुद ही उससे बेहतर ढंग से कर सकते हैं। अगर आपके पास स्किल्स के साथ साथ क्रिएटिविटी भी है तो आप एक साधारण सी दिखने वाली फर्श को एक बेहद शानदार मास्टरपीस में बदल सकते हो। अब यहाँ पर यह वर्कर इस उबड़ खाबड़ दिखने वाली कंक्रीट को स्मूथ कर रहे हैं। ठीक उसी प्रकार से यह व्यक्ति बिना किसी मशीन का प्रयोग किए अपनी सालों की एक्यूरेसी और परफेक्शन के चलते इस टेनिस कोर्ट को पेंट करने में एक्सपर्ट है। मैं आपसे शर्त लगा सकता हूँ कि आपने इस तरह की डिश और वर्कर दोनों पहले कभी नहीं देखे होंगे। दरअसल यह लेडीज वॉन्टून नाम की इस डिश को इतने फास्ट तरीके से पैक करती है कि इसे बिना स्लो मोशन के देखना इम्पॉसिबल है। क्यों मैं शर्त जीत गया ना। यह आदमी इस लिक्विड को अपने स्थिर हाथों और सालों के अनुभव के साथ 5 लोगों में एक साथ सर्व करने का दम रखता है।